केवल माटी सी चंदन है तब भूमि है, इसी धरा पर रक्त बीज को मार काल का झूमी है। इसी धरा पर रणचंडीमा रण में तांडव करती, इसी धरा पर माँ चामुंडा काल हरि के हरती। इसी धरा पर कायरता का त्याग कराया जाता है, बलिदानों को बलिदान का पाठ पढ़ाया जाता है। इसी धरा पर मुंडों की माला भेंट चढ़ाई जाती है। यही धरा जगजननी माँ आदि शक्ति है, यही धरा जगजननी माँ आदि शक्ति कहलाती है। यही धरा हल्दी घाटी है, मेवाड़ी माटी है, राणा की तलवारों से यही पूजी जाती है। यही चखाया जाता है स्वाद किसी तुलजा का, इसके ही खातिर अरियों की गर्दन काटी जाती है। जब माटी को भेंट प्राण चढ़ाकर लाल किया जाता है, बेरी के दुर्जन पंडों को बेहाल किया जाता है, जब मातृभूमि के चरणों में दुर्जय हाल दिया जाता है, तब वीरों से रणभूमि में काल भी डर जाता है। वीरों से रणभूमि में काल भी डर जाता है। पर अपनों की गद्दारी जख्म बड़ा करती है, अमृत की बूंदें भी उसको भर नहीं सकती है। जब कभी अपनों द्वारा चला जाता है, व्यर्थ ही व्यर्थ सारा रक्त बह जाता है। बनकर रह जाते हैं स्वप्न खोखले सारे, रणभूमि में नहीं हारे पर जयचंदों से हारे। गद्दारों के कारण ही माटी हारी जाती है, कुत्तों की सेना भी सिंहों को नोच नोच खाती है। गद्दारों के कारण भी माटी हारी जाती है, कुत्तों की सेना भी सिंहों को नोच नोच खाती है। बरसों बरस बीत गए पर शंभू हाथ न आया, औरंग तरस गया देखने शंभू की छाया। तब उसने कुछ रजवाड़ों संधि संधि कर डाली, कुछ राजाओं के मन में क्षण भरे गलती कर डाली। सुनते ही स्वराज के कल को राजे भाप रहे थे, किसी शेर की भांति शंभू राजे दाड़ रहे थे। मुगलों के अधीन होते क्या तुमको लाज न आती, क्या मराठों की तलवारें अधीन हो गई कायरता की। ये सुनते ही लज्जा से लज्जित हुए मराठे, ये सुनते ही क्या मुगलों के अधीन होते तुमको लाज न आती, क्या मराठों की तलवारें अधीन हो गई कायरता की। ये सुनते ही लज्जा से लज्जित हुए मराठे फिर स्वराज की माटी को मस्तक पर तुरंत सजाते। राजे राजे क्षमा कीजिए, गलती हुई जाती है, आज स्वराज की सौगंध तुम्हें दी जाती है। कल का दिन अंतिम होगा औरंग के जीवन का, मातृभूमि को भेंट करेंगे रक्त अरी के तन का। कल हर एक मराठा कल स्वराज को समर्पित होगा। राजे ये मस्तक मातृ भवानी को अर्पित होगा। कल का उदय अंत मुगलों का काल बनेगा। माँ जगदम्बा के जयकारों से अंबर गूंज उठेगा, माँ जगदम्बा के जयकारों से अंबर गूंज उठेगा। स्वराज का दर्शन दिन कर पाएगा, प्रसन्न भवानी होगी, पहले माटी को लाल करेंगे तो अमर। स्वराज का दर्शन दिन कर पाएगा तो प्रसन्न भवानी होगी, पहले माटी को लाल करेंगे तब अमर जवानी होगी। पर छलियों का छंदों का घात बड़ा होता है, कहते हैं घर का बेदी ही लंका ढोता है। जब किसी देश के कारण आ पड़ता है संकट भारी, तब वंश खोखला कर देती है अपनों की गद्दारी। वाह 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 वाह। छत्रपति संभाजी महाराज को गद्दार देने उनके अपने ही थे, तब वंश खोखला कर देती है अपनों की गद्दारी। किंतु मनुष्य जब मूर्खता की पराकाष्ठा पर आता है, वो किंचित भी नहीं भय प्राणों का मोह करता है। जो बढ़कर के प्राणों से माटी का मूल्य पहचाने, निश्चित ही वो इस माटी को मातृ रूप में जाने। और वीर नहीं भय प्राणों का बेरी दलका करते हैं, वीर बिना संकोच करे ही अरियों से दलदल भरते हैं। वीर कभी का समक्ष काल के मृत्यु का मोह करते हैं, अरे वीर वही जो कालकूट को सीने में भरते हैं। अरे वीर वही कालकूट को सीने में भरते हैं। राजे आज जरूरत माटी को, राजे आज जरूरत आन पड़ी माटी को आज तुम्हारी। तब से भेंट अरियों की मांग रही है मातृ भवानी। ये सच है जब माटी को प्यास लगी तो हमने ही प्यास बुझाई, या तो बेरी की गर्दन से या अपनी भेंट चढ़ाई। राजे आज कमल बेरी के सर पर बांधो बने केसरिया बाना, और मराठी माटी का बेरी को स्वाद